हेलो, अस्सलाम वालेकुम। क्या नाम है आपका? ओके, आप यहाँ बीच लग्जरी में क्या कुक कर रही हैं? ओके, इसमें आपने क्या स्टार्ट किया है? इसके लिए हमें जो है ना सबसे पहले थोड़ा सा ऑयल लेना है, उसमें जीरा, हरी मिर्ची और लहसुन को हल्का सा चॉप करके 1 मिनट फ्राई करना है। उसके बाद आपने चिकन में डाल के चिकन को फ्राई करना है 1 से 2 मिनट। ठीक है, फिर यहाँ मैंने 2 डबल रोटी के स्लाइस लिए, उनको आप कट करके उनको आपस में जोड़ के आपने कैसे कट किया? मैंने बेलन से बेला। ओके, ये शेपर से मैंने कट किया। ठीक है, शेपर से किया। दिखाएं जरा शेपर दोबारा। मार्केट में अवेलेबल होता है, गिलास से कर सकते हैं, स्टील के गिलास से। ठीक है, फिर क्या करेंगे? फ्राई करेंगे। ओके, चिकन फ्राई हो रही है। उसके बाद हमने सॉसेस डालेंगे, मसाले डालेंगे अपने। इंग्रेडिएंट्स में क्या क्या है? ज्यादा नहीं है, काली मिर्ची, छोटी हुई मिर्ची, नमक, ये रखी हुई भी है। सारे इंग्रेडिएंट्स यहाँ रखे हैं ये सब। ओके, ऑरिगेनो। अच्छा, पानी उबल क्यों रहा है ये? पानी नहीं है, ऑयल ऑयल। ओके, ब्रेड फ्राई होगी अभी। सही। ओके, एग में काली मिर्च नमक डाला है। बिल्कुल, तो आप टेस्ट के लिए काली मिर्च गई। ओके, ऑरिगेनो भी डाला है आपने इसमें? मैंने ऑरिगेनो नहीं डाला, चिली सॉस और वो डाला है सोया सॉस, चिली सॉस, नमक, काली मिर्ची, चिकन पाउडर ये सब और रखोई। बहुत ज्यादा स्पाइसी नहीं बनाना। जी, अब क्या डाल रहे हैं? प्याज, गाजर और बहुत ज्यादा हमें डालने के बाद नहीं करना। ओके जी, बस 1 मिनट हम इसको फ्राई करेंगे। उसके बाद थोड़ी सी चीज ऐड करेंगे। चीज कौन सी वाली ली आपने? मोज़रेला जो लोकल मिलती है। मोज़रेला एडम्स की मिलती है। एडम्स वाली भी है। ठीक है, इसको ब्रेड पे लगाएंगे फिर। अच्छा, इसमें हम ब्रेड क्रम्ब क्यों लगा रहे हैं? ये बहुत क्रंची आएगा ना इसमें। अभी देखो मैंने उसके तल लिया। ओके, अंडे में टिक गया, फिर ब्रेड क्रम्ब है और अब फ्राई कर दिया। आपसे एक गुजारिश है कि प्लीज स्टेज पे तशरीफ ले आइए। वो वाली हटा देनी, वो सही नहीं थी, ऐसे फ्राई कर देनी। अयान इसका ओके, आपने फ्राई कर ली सारी, कट करी है। ठीक है, इसके अंदर आप करेंगे। आप बताओ अल्लाह। हाँ, क्या डाल रहे हैं? केचप डालेंगे इसके अंदर हम। ये मैंने सॉस बनाया। ओके, केचप भी है इसमें। ओके, सॉस है ये आपका सीक्रेट सॉस? नहीं, सीक्रेट सॉस नहीं है। रेसिपी मैं इसकी बता सकती हूँ। मायोनीज, केचप, चिली सॉस, काली मिर्च, नमक और लेमन। ओके, ठीक है, ये आपने लगा लिया। सॉस अंदर लगाया है। उसके बाद सलाद का पत्ता रखेंगे इसके अंदर। ओके, इस तरह फिलिंग करेंगे इसके अंदर। ठीक है, लाइक दिस। सॉस ऊपर से। मैंने उसके डालना है, बट ये आपको एक ओके, चलिए ठीक है। आप इसको प्लेट का नजर आएगा। जब ये सारे हो जाएंगे तो बहुत खूबसूरत लगेगा। बहुत अच्छी खुशबू आ रही है, बहुत अच्छा कलरफुल। बारीक कट किया है। और ये क्या है? सब्जियों को बारीक कट करके इसमें क्या डाला है आपने? कुछ भी नहीं डाला, सिर्फ ओनली प्रेजेंटेशन के लिए। ओके, अच्छा, रेड ब्रेड जो है ये चुकंदर है। ओके जी, हमारी डिश तैयार हो गई है। नहीं, अभी नहीं। ओके, राइट जनाब, ये रहे। ओके जी, तैयार हो गई है डिश। क्या नाम है इसका? डिश का नाम क्या था? चिकन ब्रेड पॉकेट। ओके, थैंक यू सो मच। योर नेम? सनिया काशी। थैंक यू सो मच सनिया।